बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट। आज राज्य में भयंकर कालबैशाखी काली बढ़ वर्षार परिमाण एपटे बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा 9 जिला येलो वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग। तेज जाना केउ जिला को पानीपागर सतर्क सूचना जारी कर जिले में वज्रपात सह प्रबल वर्षार संभावना रही। सबकिछ डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांगसाथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआई वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बज रखतांतु। तेबे आज राज्य रहबो सबुठारु भयंकर कालबैशाखी वर्षा। आज 9 जिला को कालबैशाखी पई येलो वार्निंग जारी करिछि पानीपाग विभाग। तेबे मयूरभंज केन्दुझर बालेश्वर भद्रक कंधमाल गंजाम रायगड़ा गजपति कोरापुट आदि जिला येलो वार्निंग जारी कर स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा हो पारे। गतकाली तांडव रचिथिला कालबैशाखी वर्षा प्रबल ताती अनुभूत होता बेले दिन गोटाए बेलू भुवनेश्वर समेत कटक पुरी खोर्धा नयगढ़ अंचल में पाग संपूर्ण बदली जाइथिला। कालबैशाखी वर्षा जो 8 जिले में प्रबल वर्षा होइथिला। तेबे घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगरे पवन बोइथिला। तुआ वर्षा और पवन जो शताधिक गछ उपुड़ी पड़ा। सेपटे कंट्रोल में तांडव रचिला कालबैशाखी श्रमिक मृत। नयगढ़ जिला खंडपड़ा ब्लॉक अंतर्गत कंटिलो और यार आखपाख अंचल में कालबैशाखी तांडव रचिवा सहित व्यापक क्षयक्षति होता जमापड़ी। मध्याह्न 1 ରୁ 2ଟା मध्य प्रचंड कुआपथर वृष्टि सांगक प्रबल बेगर झड़ बहवाक लगी। काम सारी घर को फेरुवा समय निकटस्थ भापुर ब्लॉक धान चांगोड़ा पंचायत अंतर्गत लक्ष्मी प्रसाद ग्रामर लड़ू गछी डाल माड़ी मृत्यु घटी। कमई सेतु निकट रास्तार जाउथबा समय डाल पड़ घटनास्थल में मृत्यु घटी जमापड़ी। दुर्घटना परिवार समेत ग्राम में शोकर छाया खेल।